अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है याकूब गुल और आप देख रहे हैं पीके इंटर चैनल। तो आज एक नई ज़बरदस्त वीडियो के साथ दोबारा से हम हाजिर हैं। सुबह का टाइम है और शिकार पर जा रहे हैं। तीतर के इंशाल्लाह स्पेशल था, शिकार पर जा रहे हैं अर्ली मॉर्निंग और ठंड काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए मुँह पर जो ये करता हूँ कि नाक को हवा ना लगे। आगे एक बार बीमार हो चुका हूँ तो इंशाल्लाह मज़ा आएगा। शिकार पर पाकिस्तानी सेटअप है और KOSM K2 पर जो है ना 6-24-50 की FFP स्कोप लगी, टीगल किया और 870 गन FPS पर गन सेट है पाकिस्तानी MHF 18 गन पैलेट सेट और इंशाल्लाह मज़ा आएगा शिकार पर। तो मेजर चीज़ ये है कि जितनी भी मैंने तीतर्स की वीडियो बनाई है वो 5-7 मिनट की बनती हैं, छोटी सी बनती हैं, क्योंकि तीतर मौका नहीं देता। आगे भी एक बार बता चुका हूँ कि इतनी बहुत चलाक चीज़ है तीतर और सिर्फ स्कोप गेम की शॉट्स मिलती हैं। दूसरा कैमरा अगर ऑन करें तो मौका नहीं देता ज़्यादा, वो भाग जाता है। तो इसीलिए सिर्फ स्कोप गेम की फुटेज दिखाते हैं, छोटी वीडियो बनती है। डब्स वगैरह जो परिंदे हैं उनकी तो वीडियो बड़ी बनाता हूँ, कोशिश करता होता हूँ, लेकिन इनकी वीडियो छोटी बनती है। लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद है कि सब इंजॉय करेंगे और मज़ा आएगा शिकार पर। चलते हैं उधर फील्ड में अब। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना शॉर्ट टाइम में बहुत ही अच्छा शिकार लगा है। सिर्फ स्कोप गेम की शॉट आपके साथ शेयर की है क्योंकि तीतर मौका नहीं देते। 6 के 6 काले तीतर हैं, एक में इसमें नर है, बाकी 5 मादियाँ हैं। जो है ना पाकिस्तानी सेटअप है और पाकिस्तानी MHF 18 गन के पैलेट्स बहुत ही अच्छी जो है ना एक्यूरेसी दिया है, अच्छा रिजल्ट दिया है। उम्मीद है सब दोस्तों को वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद भी आई होगी। ऐसे मज़ीद वीडियो देखने के लिए लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अभी के लिए दें इजाज़त, मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।